खुदा दे कामिल ख्याल वर्गा किसे दा कामिल ख्याल कोई नहीं। खुदा दे कामिल ख्याल वर्गा किसे दा कामिल ख्याल कोई नहीं। मेरे नबी तू वद के सोहना किसे दा हुस्नो जमाल कोई नहीं। मेरे नबी तू वद के सोहना किसे दा हुस्नो जमाल कोई नहीं। खदीजा सोहनी बतूल सोहनी अली सोहना हुसैन सोहना। खदीजा सोहनी बतूल सोहनी अली सोहना हुसैन सोहना। नबी दे आहलो अयाल वर्गा किसे दा आहलो अयाल कोई नहीं। नबी दे आहलो अयाल वर्गा किसे दा आहलो अयाल कोई नहीं। इंतहाई वाजिबुल एहतराम मुअज्जज मोहतरम बुजुर्गो दोस्तों भाइयों, पिछले जुमे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा विसाल आप दी वफात आप दा दुनिया तो जाना इस उनवान ते गुफ्तगू चल रही सी। आज भी इंशाल्लाह आप दे आखरी लम्हात और आप दे विसाल तो बाद सहाबा कराम और मदीने दे हालात इस उनवान ते दो चार गल्लां तुहाडी खिदमत विच अर्ज़ करन दा इरादा है। दुआ करो अल्लाह ताला शरा सदर नाल कुरान व सुन्नत ते मबनी गुफ्तगू दी तौफीक बख्शे और अल्लाह पाक सानू सब नू अमल दी तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक ने साडे नबी नू वसीम भी बनाया ते कसीम भी बनाया। वसीम कहंदे ने कि जिदे अल बंदा एक वेरी वेखे ते ओदा हुसन बड़ा होवे, दूसरी मरतबा वेखे ते ओदा हुसन होर ज्यादा अच्छा लगे, तीसरी मरतबा वेखे ते होर ज्यादा हुसन अच्छा लगे। और कसीम कहंदे ने कि बंदा जिन्नू जिस तरफों भी वेखे वो खूबसूरत और हसीन नजर आए। इब्राहिम ओ खलील सन साडे नबी रब दे हबीब सन। खलील भी कहंदे ने दोस्त नू, हबीब भी कहंदे ने दोस्त नू। या अल्लाह फर्क की है? फरमाया खलील उन्हूं कहिंदे ने जेड़ा रब दे राह ते हर शय दे छड़े, हबीब उन्हूं कहिंदे ने जिन्हों रब हर शय दे छड़े। साडे प्यारे नबी रब दे हबीब ने एक अल्लाह दे कलीम सन हजरत मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम। कलीम ते हबीब विच की फर्क है? कलीम पत्थर ते मारे आसा ते बारह चश्मे जारी हो जान पानी निकले, हबीब अपनियां मुबारक उंगलां नू पानी दे प्याले विच रखे ते पानी दे चश्मे जारी हो जान। कलीम कहंदे ने कि तूर ते आए ते रब कलाम फरमाए,
ਤੇ ਹਬੀਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਹਬੀਬ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਆਏ। ਬਦਰ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਕੁਰਾਨ ਬਦਰ ਵਿੱਚ, ਉਹਦ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਕੁਰਾਨ ਉਹਦ ਵਿੱਚ, ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਖੰਦਕ ਵਿੱਚ ਹੋਣ ਕੁਰਾਨ ਖੰਦਕ ਵਿੱਚ, ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਮੱਕੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣ ਕੁਰਾਨ ਮੱਕੇ ਵਿੱਚ, ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਮਦੀਨੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣ ਕੁਰਾਨ ਮਦੀਨੇ ਵਿੱਚ, ਹੱਤਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਅੰਮੀ ਆਇਸ਼ਾ ਦੇ ਬਿਸਤਰ 'ਤੇ ਹੋਣ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਅੰਮੀ ਆਇਸ਼ਾ ਦੇ ਬਿਸਤਰ 'ਤੇ। ਇਤਨੀ ਅਜ਼ਮਤ ਔਰ ਸ਼ਾਨਾਂ ਵਾਲੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਉਮਤੀ ਬਣਾਇਆ। ਇਸ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਆਉਣਾ ਵੀ ਆਲਾ ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜਾਣਾ ਵੀ, ਬੋਲੋ, ਮੌਤ ਕੇ ਸਦਮੇ ਹਰ ਏਕ ਸਹੇਗਾ, ਜ਼ਹਰਾ ਕੇ ਬਾਬਾ ਨ ਰਹੇ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਔਰ ਕੌਣ ਰਹੇਗਾ। ਪਿਛਲੇ ਜੁਮੇ ਆਪ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਆਖਰੀ ਲਮਹਾਤ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸਣੇ ਦੇ ਤੇ ਗੁਫਤਗੂ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ। ਆਓ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ। ਇਲਾਹੁ ਲਾਲਮੀਨ ਨੇ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾਇਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਇਨਕਾ ਮਈਤੂ ਵ ਇਨਹੁਮ ਮਈਤੂ, ਮੇਰਿਆ ਸੋਹਣਿਆ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਅੰਬੀਆ ਆਏ, ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਮੈਂ ਰਸੂਲ ਭੇਜੇ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਦੁਨੀਆ ਤੂੰ ਚਲੇ ਗਏ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਤੂੰ ਚਲੇ ਜਾਓਗੇ। ਮੇਰੇ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਸਾਮੀਨ, ਸਾਡੇ ਆਕਾ ਨੇ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਖੁਤਬਾ ਹੱਜਤੁਲ ਵਦਾ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਨਾ, ਮੈਂ ਰੱਬ ਦਾ ਦੀਨ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਯਾਰ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸੋਹਣਿਆ ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਮੁਬਾਰਕ ਉਂਗਲੀ ਉਠਾਈ, ਐ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਵੀ ਗਵਾਹ ਹੋ ਜਾ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਤੱਕ ਤੇਰਾ ਕੁਰਾਨ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤਾ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਤੱਕ ਤੇਰਾ ਦੀਨ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਤੱਕ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਇਸਲਾਮ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤਾ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਹੁਣ ਗਾਇਬੀਨ ਤੱਕ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਪਹੁੰਚਾਉਣੀਆਂ, ਦੀਨ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਵੇ। ਮੇਰੇ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਸਾਮੀਨ, ਫਿਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਹਾਬਾਏ ਕਰਾਮ ਨੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਇਸ ਮੁਬਾਰਕ ਬਾਤ ਤੇ ਅਮਲ ਕੀਤਾ, ਆਪਣਿਆਂ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ, ਆਪਣਿਆਂ ਇਲਾਕਿਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ, ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫੈਲ ਗਏ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕਲਮਾ ਪੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਮਸਜਿਦ ਤੇ ਮੁਦਰੀਸਾ, ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਸਾਡਿਆਂ ਸੀਨਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਔਰ ਘਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਲਮਾਰੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਦਾੜੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਸਿਰ ਤੇ ਪਗੜੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਸਾਹਾਬਾ ਦਾ ਸਦਕਾ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਸਾਹਾਬਾ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ। ਉਹ ਦੀਵਾਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਮੈਂ ਦੀਵਾਨਾ ਸਾਹਬਾ ਦਾ, ਉਹ ਮਸਤਾਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਮੈਂ ਮਸਤਾਨਾ ਸਾਹਬਾ ਦਾ, ਔਰ ਇਹ ਜ਼ੀਸ਼ਾਨੀ ਮੁਸਲਮਾਨੀ ਸਾਹਬਾਦੀ ਹੈ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਵਾਜਬ ਕੁੱਲ ਮੁਸਲਮਾਨਾ
ਤੇ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਸਾਹਾਬਾ ਦਾ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਇਸ਼ਾਰੇ ਦਿੱਤੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਤੂੰ ਜਾਣੇ, ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਨੇ ਵੀ ਇਸ਼ਾਰੇ ਦਿੱਤੇ ਕਿ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਖਤਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਏ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਰਹਿ ਲਵੇ ਜਾਂ ਆਖਰਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਜਾਏ, ਪਰ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਕੋਲ ਜਾਣੇ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰ ਲਿਆ ਏ। ਮੇਰੇ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਸਾਮੀਨ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ, 29 ਸਫ਼ਰ ਆਪ ਦੀ ਮੁਬਾਰਕ ਤਬੀਅਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੁਛ ਬੁਖਾਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਰ ਨੂੰ ਦਰਦ ਹੋ ਗਈ। ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਕਿ ਬੁਖਾਰ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ, ਘਬਰਾਇਆ ਨਾ ਕਰੋ। ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਿਸ ਦਾ ਮਫਹੂਮ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਆਵੇ ਨਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਇਹਦਿਆਂ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਗੁਨਾਹ ਨਾ ਹੋਣ ਤੇ ਅੱਲਾ ਇਸ ਮੁਸ਼ਕਤ ਔਰ ਤਕਲੀਫ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਹਦੇ ਦਰਜੇ ਬੁਲੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ 11 ਦਿਨ, ਤਕਰੀਬਨ 11 ਦਿਨ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ, ਫਿਰ ਆਪ ਨੇ ਜੁਮੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮਗਰਿਬ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਈ, ਸੂਰਤ ਮੁਰਸਲਾਤ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਫਰਮਾਈ, ਔਰ ਆਪ ਨੂੰ ਇਸ਼ਾ ਦੇ ਵਕਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੁਖਾਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਇਤਨਾ ਮਹਿਬੂਬ, ਤੈਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ, ਤਵੱਜੋ ਹੋਏਗੀ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਏਗੀ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਬੁਖਾਰ ਹੋ ਗਿਆ? ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਉੱਚਾ ਹੈ ਨਾ, ਬੰਦਾ ਹੈ ਮਾਬੂਦ ਨਹੀਂ। ਮਾਬੂਦ ਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਮਾਬੂਦ ਨੂੰ ਨੀਂਦ ਔਰ ਊਂਗ। ਸ਼ਾਨਾਂ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਬੜੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਇਹ ਮੇਰੇ ਤੂੰ ਬਾਅਦ ਮਾਬੂਦ ਨਹੀਂ ਬੰਦੇ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਆਖਰੀ ਨਬੀ ਤੇ ਰਸੂਲ ਤੇ ਮਹਿਬੂਬ ਏ। ਮੇਰੇ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਸਾਮੀਨ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ, ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਆਪ ਤੇ ਬੇਹੋਸ਼ੀ ਦੀ ਕੈਫੀਅਤ ਤਾਰੀਏ, ਜਦੋਂ ਹੋਸ਼ ਆਇਆ ਫਰਮਾਇਆ ਐਸ਼ਾ ਨਮਾਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਏ, ਨਹੀਂ ਆਕਾ ਜਾਨ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਫਿਰ ਆਪ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਨਹੀਂ ਆਕਾ ਜਾਨ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਤੀਸਰੀ ਚੌਥੀ ਮਰਤਬਾ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੁਰੂ ਅਬਾ ਬਕਰਿਲ ਫਲ ਯੂ ਸੱਲੀ ਬਿਨਾਸ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੂੰ ਕਹੋ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਣ। ਐ ਮੇਰੀ ਮਹਿਬੂਬ, ਤੁਸੀਂ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੀ ਬਜਾਏ ਉਮਰ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿਓ। ਤੇ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੋਏਗਾ, ਐਸ਼ਾ ਦੱਸ ਨਾ ਗਾਰ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੌਣ ਸੀ? ਮੁਹੰਮਦੁਰ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਆਖਿਆ ਕਰੋ, ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ, ਗੌਰ ਕਰਨਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਗਾਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸੀ, ਹੁਣ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਵੀ ਅਬੂ ਬਕਰ ਹੀ ਜਾਏਗਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਸਿਦੀਕੇ ਅਕਬਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਵੀ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਫਰਮਾ ਲਿਆ, ਆਪ ਦੇ ਮੁਬਾਰਕ ਪਾਉਂ ਘਿਸਟ ਰਹੇ ਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ, ਨਿਸ਼ਾਨ ਬਣ ਰਹੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਮੁਬਾਰਕ ਹੱਥ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਕੰਧਿਆਂ ਤੇ, ਇਸ਼ਕੇ ਅਲੀ ਹੈ ਪਿਆਰੇ ਅਲੀ ਹੈ, ਇਸ਼ਕੇ ਅਲੀ ਹੈ ਪਿਆਰੇ ਅਲੀ ਹੈ, ਦਿਲ ਹੈ ਅਲੀ ਦਿਲਦਾਰ ਅਲੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਆਪ
आपने मुबारक हाथ हजरत मौला अली दे कंधे ते रखिया, दूसरा मुबारक हाथ हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अनहो दे कंधे ते रखिया। लोगां ने सफा विचू रस्ता देना शुरू कर दिता। आका अलैहि सलातु वस्सलाम अगे तशरीफ ले आए, हजरत सिद्दीके अकबर पीछे होन लगे। आपने इशारा फरमाया, अबू बकर पीछे नहीं हटना, जिथे मैं खड़ा कर देवा एथू पिछा नहीं हटना। ते आप अगे तशरीफ ले आए, इंज कहण दे अजनिया वाला दे रहन वाले आ, ए नमाज साडे नबी ने अबू बकर नू पढ़ाई है, ते अबू बकर ने साहबा नू पढ़ाई। ओए अबू बकर नू मैं क्यों ना मन्ना के ए खलीफा बिला फसले, ए दे पीछे ही ते उमर ने नीती है, क्यों ना मैं पहला नंबर मन्ना अबू बकर दा, एना दे पीछे ही ते उस्मान ने नियत बनी है, क्यों ना मैं पहले नंबर ते रखा सिद्दीक नू, के एना दे पीछे मौला अली ने नियत बनी है। हजरत सिद्दीक अकबर ने नमाज मुकम्मल फरमाई, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुतबा इरशाद फरमाया। मैं मुख्तसर करना चाहना, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुजरे दे अंदर आ गए। ए मियां सवार वाला दिन, केड़ा दिन? सोमवार वाला दिन। ये तो कन्फर्म है ना कि पीर वाला दिन सी, बुखारी शरीफ के अंदर ये अल्फाज ने कि पीर वाला दिन सी। ते हजरत सिद्दीके अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज कीता, आका जान मैं जाना चाहना अपनी बीवी दा हाल पूछण लई, तुहाडी मुबारक तबीयत पहले नालू मैनू बेहतर लग रही है, जे इजाजत फरमाओ ते मैं चला जावा। हजरत सिद्दीके अकबर नू इजाजत मिल गई, आप चले गए। अल्लाहु अकबर या हयूं या कयूम। अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमांदिया ने, आका अलैहि सलातु वस्सलाम ने अपना मुबारक सर मेरी गोद अंदर रखिया होया है। ताउल्ला साहब गोद दे अंदर बेटा होवे ते होर गल, बेटी होवे ते होर गल, खावंद होवे ते होर गल। जे मेरा महबूब अपना मुबारक सर गोद दे अंदर रख देवे ते ओ बेटा या शोहर या खावंद नहीं हुंदा, कुरान दे वरके हुंदे ने। ओए वल शाने अली ते भी जोर ला के बोलिया करो, अलहमदुल्ला असी हजरत अली नू मन्ना लाने हैं। तवज्जो हजरत, गौर करना, नाम आया है मौला अली दा, मैं इंज कहना चाहना के इश्के अली मुकद्दर सवार देता है। कहंदे ने मौलवी जी तुसी हजरत अली ते बड़ा जोर लांदे हो, मैं कह जड़ी शायद कब्जा हो जाए ना फिर जोर लगता है। और वेखो ना कश्मीर साडा है, मोदी का तो नहीं, तो फिर वो जोर लाना पैंदा है। जिवें कश्मीर मोदी दा नहीं, एवें साडे पीर अली किसे यहूदी दे नहीं। इश्के अली मुकद्दर सवार देता है और बुग़्ज़े अली चेहरा बिगाड़ देता है।
मेरे मुअज्जज़ सामीन हजरत सिद्दीक़े अकबर चले गए, अम्मी फरमांदियां ने मैं अपने सीने दे नाल अपने महबूब दा सर लाया होया है। अल्लाहु अकबर कबीरा, आपने फरमाया मेरी बेटी नू बुलाओ ना। अल्लाहु अकबर कबीरा, बाप दी तबीयत खराब होवे ते बेटियां बाप नू याद आंदियां ने, बाप दी तबीयत खराब होवे ते बाप नू बेटे याद आंदे ने। मैनू अच्छी तरह याद है वो रात कि जदों वालिद साहब दी तबीयत बहुत खराब सी, दिल दा मसला सी उन्हां नू, मैं इंज गोद विच लिया ते वालिद साहब फरमांदे ने कदों घर जाना है, कदों घर जाना है, रात कितनी बाकी है, मैनू बार बार फरमा कितना टाइम रह गया, मैं हस्पताल नहीं रहना, मैनू घर लै जाओ, मैनू घर लै जाओ। ख्वाहिश हुंदी है कि मैं अपने बच्चियां विच आखिरी वक्त गुजारा। ते आका अलैहि सलातु वस्सलाम ने अपनी बेटी नू बुलाया, ओए इस वक्त बंदा ओनू बुलांदा है जिदे नाल बड़ी मोहब्बत होवे, बहुत ज्यादा प्यार होवे। मेरे आका ने अपनी लाडली बेटी नू बुलाया, हसनो हुसैन नू बुलाया, आ गए ते हजरत सैयदा फातिमा तू सहरा रजी अल्लाह ताला अनहा अर्ज कर दिया ने, मेरे अब्बा जान नू कितनी तकलीफ है, हाय मेरे अब्बू नू कितनी तकलीफ है। आपने फरमाया बेटी परेशान नहीं होना, आज तू बाद तेरे अब्बू दे दुख मुक जानगे, आज तू बाद तेरे अब्बे दिया परेशानियां मुक जानगियां, आज तू बाद तेरे अब्बे नू गले दे अंदर कपड़ा पा के कोई वट नहीं चाड़ेगा, आज तू बाद तेरे अब्बू नू कोई पत्थर नहीं मारेगा, आज तू बाद तेरे अब्बू दिया रास्तिया विच कोई कंडे नहीं बिछाएगा। नाले मेरी बेटी मेरे तेरे जुदाई दे वक्त करीब आ गए ने, अम्मी फातमा रोन लग पईआं ते बेटी रोवे ते बाप कोलू वेख्या नहीं जांदा। अल्लाहु अकबर कबीरा, ओए जिदी पिती सुखी ओदी जद सुखी, जिदी धी दुखी होवे ते बाप कहिंदा मैं इस इलाके विचू नहीं लगना, इन्हां लोगां ने मेरी बेटी नू दुख पहुंचाए ने। ओए बेटियां वाले बैठे हो, आका ले सलातू वसलाम ने जदों आंसू वेखे ते फरमाया बेटी कन कर, कन कीता ते आपने इरशाद फरमाया परेशान ना हो, कियामत वाले दिन मेरे खानदान दे विचों सब तू पहले मैनू तू आके मिलेगी, सब तू पहले आखरत नू सब तू पहले मैनू तू आके मिलेगी, परेशान नहीं होना। ते अम्मी फातमा रजी अल्लाह ताला अनहा मुस्कुराण लग पईआं ते अर्ज कर दियां ने अब्बा जान बार दरवाजे ते कोई आया है, दरवाजा खड़कांदा है, जदों वेखण वाला जांदा है कोई नजर नहीं आउंदा, पता नहीं कौन छुप जांदा है। ते आपने फरमाया बेटी ए ओ ए जेड़ा किसे घरों ही इजाजत नहीं लेंदा, जेड़ा मामा कोलू पुत्र लै जांदा है, भाइयां कोलू वीर लै जांदा है, ए मियां बाप कोलू बेटे जांदा है, ए ओवे के जेड़ा किसे दिया पैणा नू ले जांदा है, और ए आवे ते खाली नहीं जांदा, और ना ही किसे दे करू इजाजत लेंदे, पर जदों तक तेरा बाप इजाजत ना देवे ए अंदर नहीं आ सकदा। ए शान ते अजमत ते साडे महबूब दिए, आखो ना सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के जदों तक मैं इजाजत ना देवां ए अंदर नहीं आ सकदा। अल्लाहु अकबर कबीरा, हजरत जिबरील आ गए ते अर्ज कर देने सोने आ
अल्लाह सलाम कहिंदे ने ते अल्लाह कहिंदे ने सोने आ दस ना तेरिया मर्जियां की ने। ए मेरे महबूब दी अजमत ते शान है, दस तुआडियां की मर्जियां ने, जे रहना चाहो रही जावो कोई प्रॉब्लम नहीं, ते जे आना चाहो बाजार विच खड़ोता है इजाजत तलब कर रहे हैं। ते आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल्लाहुम्मा बिर्रफीकिल आला, ए मेरे परवरदिगार दुनिया तो दिल भर गए मैं उन तेरे कोल आना चाहना वा। अल्लाहू अकबर कबीरा, जिबरील दे नाल एक होर भी फरिश्ता है एदा नाम है इस्माइल, ते अर्ज कर दे सोने जदों तुसी अरशा ते गए सो उदों तुआडे नाल मुलाकातां होईयां सन, तुआडियां जियारतां होईयां सन, मैं दोबारा जियारत दी चाहत रखदा सी, मैं दोबारा तुआडे दीदार दी चाहत रखदा सी, इसलिए मैं आया कि तुआडी मैं जियारत कर लवां, मेरा भी सलाम कबूल फरमा लो ना। आपने कबूल फरमाया, इसराइल नू अंदर आउण दियां इजाजत फरमा दितियां, इसराइल अंदर आ गया। अल्लाहू अकबर कबीरा, फरमाया जिस काम लई तू आया ओ काम अपना शुरू करना। सलातु वस्सलाम दे कोल एक पानी वाला प्याला मौजूद है, आप अपना मुबारक हाथ पानी पानी दे अंदर डबोंदे ने ते चेहरे ते मलदे ने ते अर्ज करदे ने अल्लाहुम्मा बिर्रफीकिल आला। अम्मी आयशा दुआवां पईयां करदियां ने, ए मेरे परवरदिगार जिवें तुसी लोकां नू शिफा दे देंदे ओ मेरे महबूब नू भी शिफा दे दियो। ते आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हाथ पकड़ लिया, फरमाया आयशा हुण दुआवां दी लोड़ नहीं, दुआवां दा वक्त चला गया है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुबारक हाथ इंज फिजा दे अंदर लहराया है। अल्लाहू अकबर कबीरा, अम्मी फरमा दिया ने के इजराइल ने रूह निकालनी शुरू कर दीती। अल्लाहू अकबर कबीरा, ते आपने फरमाया इजराइल तकलीफ क्यों हो रही है, ते इजराइल ने अर्ज किया सोने मेरा जरा भी इरादा नहीं तुहानू तकलीफ देन दा। फरमाया गल सुन, तेरा इरादा भी नहीं एदे बावजूद भी तकलीफ है, जेड़ी भी तकलीफ देनी आ मैनू दे ले पर मेरी उम्मत नू ना दे। अल्लाहू अकबर। अपने नबी दा प्यार वेखो, अपने महबूब दा प्यार और मोहब्बत देखो, आपने किस कदर मोहब्बत फरमाई। आज उस नबी दा कलमा पढ़न आला कहिंदा मैनू दाढ़ी रखनी कबूल नहीं, मौत कबूल है मैनू नमाज पढ़नी कबूल नहीं, मैनू सिर ढांप के रखना कबूल नहीं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप दे मुबारक लब हिल रहे ने, अम्मी फरमा दिया ने मैं कान करीब कीता ते आप फरमा रहे सन सलात सलात सलात, नमाज नमाज नमाज, वमा मलकत अईमानुकुम, अपने मातहतां दा ख्याल रखना, नमाज पढ़ना। दो बातां साढ़े नबी ने इरशाद फरमाइया आखिरी वक्त दे अंदर, एक दा ताल्लुक हकूकुल दे नाले, दूजी दा ताल्लुक हकूकुल इबाद दे नाले। अगर हकूकुल्ला दी बात करिए, सब तू पहला हक नमाज है, सब तू पहला हक नमाज है, नमाज तू बगैर नहीं जे गुजारा। ओ छड्डो मौलवी जी मेरे कपड़े नहीं सही, ओ पढ़ लांगे हुण मैं शुरू कर ही लेनी है मुंजी चुक लां। अल्लाहू अकबर कबीरा।
जन्नती जन्नत दे अंदर, जहन्नमी जहन्नम दे अंदर चले जाणगे। जन्नती पुछणगे जहन्नमियां नूं, मा साला का कुम फी सकर, तुसी क्यों जहन्नम दे अंदर जल रहे हो? ते जहन्नमी कहणगे लम नाकू मिनल मुसल्लीन, असी नमाज नहीं सां पढ़दे। ओ मौलवी जी वेखो ना, एक नमाज ही नहीं पढ़ता, बाकी मेरे अंदर केड़ी कोई खामी है? मैं हक लाल दी कमाना, सौदा सही देना, सच बोलना, सिर्फ नमाज ही नहीं पढ़ता। अल्लाह दे बंदे है, सब तू वड्डा जुर्म ते तू कर रहे हैं, हाले कहना मैं केड़ा कोई जुर्म पे कर। अल्लाहु अकबर। एक रोज मोमनो तुम्हें मरना जरूर है, पढ़ते रहो नमाज ये कौले रसूल है, पढ़ते रहो नमाज तू चेहरे पे नूर है, पढ़ते नहीं नमाज तो अपना कसूर है। आज दी महफल और आज दी नशिस दे अंदर, आज दे जुमा दे इज्तिमा दे अंदर, सारे पुख्ता इरादा करो, पुख्ता वादा करो के नमाज नहीं छड़ांगे, नमाज नहीं छड़ांगे, खुद भी नमाज पढ़ांगे, अपनी औलाद नूं भी नमाजी बनावांगे। ये कौन कौन वादा करते ने, जरा हाथ उठा लो। जिन्हां नूं अल्लाह ने एक हाथ दिता एक हाथ उठाओ, जिन्हां नूं अल्लाह ने दो दिते ने दो हाथ उठाओ। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह कबूल फरमाए। मेरे मुअज्जज़ सामीन, ये गल्लां ऐवें नहीं, गौर करना। हजरत पीर पीरां दे पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, आप की फरमाते ने, जड़ा बेनमाजी होवे दुनिया तो टुर जाए, उदी नमाज ना पढ़ो, नमाज जनाजा ना पढ़ो, ना ही उन्हें मुसलमाना दे कब्रिस्तान दफन करो। हजरत फरीदोद्दीन गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने, जड़ा बेनमाजी होएगा आखिरी वक्त उदा ईमान छीन लिया जाएगा। असी कहने बस जी अख नहीं खुली, बस जी हुण जरा मसरूफ हाँ, फिर मैं हुण शुरू कर ही लवांगा, इहदे विच देर ना करो। हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने, जिहड़ा नमाज नहीं पढ़ता उन्हें कैद कर लो, जदों तक तौबा ना करे उन्हें रिहा ना करो। हजरत गालबन इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे, बेनमाज वाजिब उल कतल है, इतना बड़ा मुजरिम है बेनमाजी। बच्चियां नूं भी नमाज पढ़ाओ ताकि साढ़े जान तो बाद साढ़े लिए सदका जारिया बनन। अल्लाहु अकबर कबीर। दूसरी बात आपने की इरशाद फरमाई कि अपने मातहतां दे नाल अच्छा सलूक करो, हुस्ने अखलाक ए बहुत बड़ा अमल है। आखरत नूं मैनू दसो खां, अमाल तुलने ने या गिणीने ने? तुलने ने। ते तुलन दे वेच जिस अमल दा सब तो ज्यादा वजन होना है ना, वह हुस्ने अखलाक जे। ते हुस्ने अखलाक की है, जेड़ा तेरे नाल तोड़े तू उहदे नाल जोड़। ओ यार जेड़ा साढ़े नाल चंगा करे उस नाल चंगा करने आ, ये अच्छा अखलाक नहीं, ये ते बदला है। जेड़ा तेरे नू महरूम करे तू उहनू अता कर, और जेड़ा तेनू गाली देवे तू उहनू भी दुआ दे। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह, आपने कितना खूबसूरत नक्शा खिंचिया है, गल बड़ी है अमल बड़ा है, जरा गौर करना। हजरत की फरमांदे ने, जे कोई गोबर ओए कूड़ा सूटे ते वांग अरूड़ी सये, ये हो हजरत वकास शाह साहब
ਇਹ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਤੇ ਬੜਾ ਕੰਮ। ਜਿਹੜਾ ਤਾਨੇ ਮਿਹਣੇ ਦੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਜੀ ਜੀ ਆਖਣਾ, ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਬੜਾ ਹੈ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬੰਦੇ ਉਹ ਜੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਤੇ ਅਜਰ ਵੀ ਤੇ ਵੱਡਾ ਜੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਨਮਾਜ਼ੀ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ, ਹਾਜੀ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਾਸਤੇ ਤੇ ਖੈਰਾਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਵੀ ਲੋਕ ਬੜੇ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ, ਪਰ ਹੁਸਨੇ ਅਖਲਾਕ ਵਾਲੇ ਕੋਈ ਹੋਏਗਾ ਕੋਈ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦਾ ਰੇਟ ਬੜਾ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਆਏ। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਮੰਡੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਘੱਟ ਆਵੇ ਨਾ, ਉਹ ਨਿੱਬੂ ਆਏ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਫਰ ਨਿੱਬੂ ਆਏ 5 ਕਿਲੋ ਹੋਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੇਟ ਲੱਗਾ ਮੰਡੀ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੋਰ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਨ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਵੇ ਉਹਦਾ ਰੇਟ ਬੜਾ ਲੱਗਦਾ ਜੇ। ਮੇਰੇ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਸਾਮੀਨ ਗੌਰ ਕਰਨਾ, ਅੰਮੀ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਆਪ ਦੇ ਮੁਬਾਰਕ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਆਖਰੀ ਅਲਫਾਜ਼ ਸਨ, ਯਾ ਰੱਬੀ ਉਮਤੀ, ਯਾ ਰੱਬੀ ਉਮਤੀ, ਯਾ ਰੱਬੀ ਉਮਤੀ, ਐ ਮੇਰੇ ਪਰਵਰਦੀਗਾਰ, ਮੇਰੀ ਉਮਤ, ਮੇਰੀ ਉਮਤ, ਮੇਰੀ ਉਮਤ, ਉਮਤੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਤੇ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਹਰ ਅਮਲ ਸੁਨਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕਰਨ ਔਰ ਬਾਕਾਇਦਗੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਕਾ ਸਲਾਤੂ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜਨ। ਇਨਨਾ ਅੱਲਾਹ ਵਾ ਮਲਾਇਕਾਤਹੁ ਯੁਸੱਲੂਨਾ ਅਲੈ ਨਬੀ, ਯਾ ਅਯੂਹਲ ਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ ਸੱਲੂ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਿਮੂ ਤਸਲੀਮਾ। ਮੇਰੇ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਸਾਮੀਨ, ਇਹਦੇ ਉਮਤੀਆਂ ਦਾ ਵੀ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੈਠਣ ਤੇ ਉੱਠਣ ਤੇ ਲੇਟਣ ਤੇ ਸੌਣ ਤੇ ਜਾਗਣ, ਅਮਾਲ ਅਕਵਾਲ ਅਫਾਲ, ਖੁਸ਼ੀ ਗਮੀ ਲੈ ਲਓ ਨਹਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ, ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੂ ਵਸਲਾਮ ਦੀਆਂ ਸੁਨਤਾਂ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ਬੂਆਂ ਆਣ। ਮੇਰੇ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਸਾਮੀਨ, ਅੰਮੀ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਇੰਜ ਆਪ ਦਾ ਮੁਬਾਰਕ ਹੱਥ ਥੱਲੇ ਥੱਲੇ ਆਇਆ, ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਜਿਸਮ ਨਾਲ ਟਕਰਾਇਆ ਤੇ ਪੜਿਆ ਇਨਾ ਲਿਲਾਹਿ ਵਾ ਇਨਾ ਇਲੈਹਿ ਰਾਜਿਊਨ, ਕੁੱਲੂ ਮਨ ਅਲੈਹਾ ਫਾਨ, ਵਾ ਯਬਕਾ ਵਜਹੁ ਰੱਬਿਕਾ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲਿ ਵਲ ਇਕਰਾਮ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਅੰਮੀ ਫਾਤਮਾ ਤੂੰ ਜ਼ਹਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਅੱਬੂ ਦੀ ਜੁਦਾਈ ਤੇ ਜਿਤਨਾ ਮੈਨੂੰ ਸਦਮਾ ਮਿਲਿਆ, ਅਗਰ ਇਹ ਸਦਮਾ ਦਿਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਤੇ ਦਿਨ ਰਾਤਾਂ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਪਹਾੜਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਪਹਾੜ ਰੇਜ਼ਾ ਰੇਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। 6 ਮਹੀਨੇ ਆਪ ਹਯਾਤ ਰਹੀਆਂ, ਕਦੀ ਵੀ ਆਪ ਮੁਸਕਰਾਈਆਂ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾਹ ਕਦੀ ਵੀ ਆਪ ਮੁਸਕਰਾਈਆਂ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੇ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਸਾਮੀਨ, ਹਜ਼ਰਤ ਸਿਦੀਕ ਅਕਬਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਆਪ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਇੱਕ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਰਾਉਣ ਵਾਲਾ ਬੱਚਾ, ਉਹ ਗਿਰ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਉੱਠਦਾ ਫਿਰ ਗਿਰ ਜਾਂਦਾ, ਆਪ ਨੇ ਉਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਉਠਾਇਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਤੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸ਼ਾਇਦ ਅਜੇ ਤੈਨੂੰ ਇਲਮ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਸਾਨੂੰ ਯਤੀਮ ਕਰ ਗਏ ਨੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਸਿਦੀਕ ਅਕਬਰ ਫੌਰਨ ਅੰਮੀ ਆਇਸ਼ਾ ਦੇ ਹੁਜਰੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ, ਇੰਜ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੂ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਮੁਬਾਰਕ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਯਮਨੀ ਚਾਦਰ ਏ, ਯਮਨੀ ਚਾਦਰ ਨੂੰ ਹਟਾ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਿਦੀਕ ਅਕਬਰ ਚੁੰਮੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਨਾਲੇ ਰੋਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਸੋਹਣਿਆ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿੰਨੀ ਅੱਛੀ ਬਣਾਈ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਣਾ ਕਿਹੜਾ ਆਲਾ ਬਣਾਇਆ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸੀਰਤ ਤੇ ਕਿਰਦਾਰ ਕਿਹੜਾ ਆਲਾ ਬਣਾਇਆ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮੌਤ ਕਿੰਨੀ ਆਲਾ ਬਣਾਈ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦੁਨੀਆ ਤੂੰ ਜਾਣਾ ਕਿੰਨਾ ਆਲਾ ਬਣਾਇਆ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਨਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਐ ਮੇਰੇ ਪਰਵਰਦੀਗਾਰ,
काश ए दिन वेखण तू पहला अबू बकर टुर जांदा, अबू बकर ए दिन ना वेखदा। अल्लाहू अकबर कबीरा। हजरत सिद्दीक अकबर अलग हो गए, हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने तलवार निकाल ली ते कहंदे ने जिन्ने आख्या मेरे नबी दुनिया तू चले गए, मैं ओनू तलवार मार देंगा, ओनू कतल कर देंगा। ते नाले आके अर्ज कर देने सोने ओ खुजी खजी दा टोंड जेड़े जिदे उत्ते तुसी खड़े हो के या टेक लगा के खुतबा इरशाद फरमांदे सो, एक दिन तुसी ओनू छड़ के मिंबर ते आ गए, ओदे विचू रोण दियां आवाज़ां आउण लग गईयां। तुहानू अर्ज कीता के ओ रो रहा है, तुसी इंज चुप कराया जिवें मां बच्चे नू चुप करांदी है। आका जान अज असी भी रो रहे हां, सानू भी ते चुप कराओ ना। ए मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अनहो कहंदे ने सोणिया तुसी सबर दा हुक्म दिता है, ए तुहाडी तालीम है के सबर करना है, बेसबरी नहीं करनी। अगर ए तुसी हुक्म ना देंदे अली ने आंसू बहांदा के नदियां ही बह जांदियां। अल्लाहू अकबर कबीरा। सारे सहाबा गमजदा नजर आउंदे ने, हजरत सिद्दीक अकबर तशरीफ ले आए, फरमाया इजलिस उमर, उमर जरा बैठ जा। हजरत उमर बैठ गए, आप मिंबर ते आए ने ते फरमाया मन का ना याबुदु मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम फा इन्ना मुहम्मदन कद मात। ए लोगो जेड़े नबी पाक दी इबादत कर दे सो, सुन लो के साडे नबी ते दुनिया तू टुर गए ने, और जेड़े अल्लाह दी इबादत कर दे सो मन का ना मिनकुम याबुदुल्लाह फा इन्नल्लाह हय्युल्ला यमूत। अल्लाह दी इबादत कर दे सो, अल्लाह हमेशा तू है और हमेशा कायम रहेगा। हजरत सिद्दीक अकबर ने गिरदी उम्मत नू सहारा दिता। अल्लाहू अकबर। गिरदी उम्मत नू सहारा दिता है अबू बकर सिद्दीक ने। अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर कबीरा। वो यारे गारे पैगंबर, वो यारे गारे पैगंबर सिद्दीक अकबर, सिद्दीक अकबर। हजरत सिद्दीक अकबर ने सहारा दिता, संभालिया उम्मत नू। जी हुण गुसल दिता जाए, की करना चाहिए? अल्लाह पाक ने जेन विच बात डाली, दिल विच बात डाली कि कपड़े नहीं उतारने, कपड़िया समेत ही पानी बहा दिता जाए। जी जनाजा फरमाया, जनाजा इंज नहीं जिवें उमतियां दा जनाजा हुंदा है। आप ते मासूम अनिल मासीयत ने, आओ पहले अहले बैत दे विचों, फिर सहा आप दे कराने विचों, फिर आप दे रिश्तेदार, फिर सहाबाए कराम आके ते प्यारे नबी दी जात ते दुरूद पढ़ो। दुरूद पढ़ के जा रहे ने, फिर जी आपनू दफन किथे कीता जाए? ते हजरत सिद्दीक अकबर ने फरमाया कि मैं आप दा फरमान मेरे तक पहुँचे है, मैं आप को सुने है कि जिथे नबी दुनिया तू जाते ने उत्थे ही आप दी मुबारक कबर बनती, लिहाजा इत ही बना दी जाए। कबर किवें दी बनाई जाए, शक वाली या लहद वाली? दोवां बंदियां नू बुलाया जिहड़े शक वाली बनाते सन, लहद वाली। फिर लहद वाली कबर बनाई गई जो सैड तू खड़े ने। आका अली सलातू सलाम दे मुबारक बदन नू नीचे उतार रहे ने। हज़रत मुगीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने अपनी अंगूठी कबर दे अंदर सुट अर्ज़ की, मौला अली मैं अंगूठी उठा ला। फरमाया ठीक है, चुक ले।
ਉਹ ਥੱਲੇ ਗਏ ਬਦਨ ਆਕਾ ਅਲੀ ਸਲਾਤੂ ਸਲਾਮ ਦੇ ਬਦਨ ਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਬਦਨ ਮਸ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸਾਰੇ ਸਮਝ ਗਏ ਕਿ ਅੰਗੂਠੀ ਦਾ ਤੇ ਬਹਾਨਾ ਹੀ ਸੀ ਇਹ ਉਹ ਆਖਰੀ ਸਹਾਬੀ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਦਨ ਆਕਾ ਅਲੀ ਸਲਾਤੂ ਸਲਾਮ ਦੇ ਮੁਬਾਰਕ ਬਦਨੇ ਅਤਹਰ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਾ ਬਾਹਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਤੇ ਆਕਾ ਅਲੀ ਸਲਾਤੂ ਸਲਾਮ ਦੀ ਉਹ ਮੁਬਾਰਕ ਕਬਰ ਮੁਕੰਮਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਮੇਰੇ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਸਾਮੀਨ आप दा दुनिया ते आना भी आला दुनिया तू जाना भी आला फिर सहाबा कराम बड़े गमजदा हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला एक दिन मिले कहंदे ने आओ उम्मे ऐमन दे कोल चलीए आप दे जमाने में जाया करते सी उम्मे ऐमन कोल गए रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दे कोल ए ओही ने उम्मे ऐमन जिन्हां ने अम्मी आमना नू जिन्हां ने अम्मी आमना ने जिन्हां नू फरमाया सी कि इन्हां नू तुसी जा के ते अपने दादे दे कोल ले जाना है ते उम्मे ऐमन कहंदियां ने अबू बकर ते उमर पहले तुसी आउंदे सो ते नाल मेरे महबूब आउंदे सन अज कल्ले आ गए हो अखां विच आंसू आ गए मेरे मुअज्जज़ सामीन तवज्जो करना हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आ मदीना छोड़ के चले गए ते वापस नहीं आ रहे एक दिन वापस आए ते कहंदे ने बिलाल अजान ही सुना दे साडा बड़ा दिल कर दे नबी दे जमाने वाली अजान सुनन नू ओए नबी दिया बांगिया अजान सुना दे हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया मैं अजान नहीं सुनानी ते हजरत हजरात सहाबाए कराम ने हसनो हुसैन नू अर्ज किया के तुसी बिलाल नू आखो हजरत बिलाल बिलाल ने तुआडी कोई नहीं मोड़नी तुआडी अजमत ते शान इन्नी है के तुआडी बिलाल नहीं मोड़ सकदे हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया मैं तुआडी नहीं मोड़ सकदा ते हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अजान देनी शुरू कर दीती जदों पहुंचे अशहदो अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम मुसल्ले वल वेख्या मुसल्ला खाली नजर आया ते गश खा के गिर गए अजान मुकम्मल नहीं कर सके अल्लाहु अकबर कबीरा हजरत शाह साहब आज असी भी अजाना देने जिदे बारे मैं इंज कहना चाहना के रह गई रस्म अजान रूहे बिलाली न रही फलसफा रह गया तलकीन गजाली न रही अल्लाह अमल दी तौफीक दे आइंदा जुमा इंशाअल्लाह ताला आका अली सलातु वस्सलाम दी सीरत आप दे औसाफ और आप दे अखलाक ते होए